चितरंजन जी, कैसे हो मेरे भाई? चितरंजन भाई, आपसे एक बात कहना था हमें। क्या कर रहे हो आजकल? चितरंजन भाई, टाइम नहीं मिलता है कॉल करने के लिए क्या? ना कॉल करते हो कभी, ना मैसेज करते हो। लगता है अपने इस दोस्त को भूल ही गए हो एकदम से। कोई बात नहीं यार, कभी कभी मैसेज कर लिया कर। मेरा भाई है तुम, बहुत प्यार करते हैं तुमसे हम, मेरी जान।